नमस्कार जय माँ समले एनटी मेकानिकल यूट्यूब चैनल आपको स्वागत करुचे फिर एक आज नहीं नुआ वीडियो जेनटा कि फर्स्ट ब्रश कटर बाबद वीडियो जानमा आसुन काना प्रॉब्लम थिला आटा काम हो सब देखामु। तो यहाँ इनलेट आउटलेट भाल दुईटा नुआ लगुच कहीं भाल इधर छिड़की पड़ा पिस्टन भितर से लगे स्टार्टिंग नहीं होता आ रसी के जाम लगुला। तो ये देखुन जेन जेनटा प्रॉब्लम अच्छे आपन बता दूँ जेनटा कि आपण मैंने भी नेक्स्ट टाइम आपटा जब खराब हो जाम हो स्टार्टिंग प्रॉब्लम हो तो जानीपारे। देखुन यहाँ पेचकस कपड़ा एथि देनी भालटा तलके नहीं खसी जाए बोलिक आपण मैंने भी जब खोलुचन एंते ही लगे तो सुविधा है। जितने भी नुआ भाल लगन तो होलसेल देखुन होलसेल नुआ लगा जरूरी भी है। इनलेट आउटलेट इटा होलसेल लगा इनलेट लगा आउटलेट नहीं लगे। जदि भी वीडियो की नुआ देखुचन तो मुझे रिक्वेस्ट कर लाइक सब्सक्राइब कमेंट करवा नहीं भूलबे। जदि आप वीडियो भल लगुच तो वीडियो एंड तक देखुन पिस्टरिंग भाल एडजस्ट सब आप जानीपारे। जदि आपण मैंने भी जदि इंजिन काम कर तो पहला सफा कर धोईदेवे पेट्रोल दी पूरा क्लीन करदे आ सब बोले सफा कपड़ा ही यूज करेंगे कहीं धोला बालू भी नहीं लगे कथा ना तो रिंग प्रॉब्लम आवा। ये देखो ऑयल रिंग है इटा एम टाइप रहा तलके तल तलर ग्रुप रहा टोटाल 5टा रिंग लगुचे। ऑयल रिंग ग्रुप रे 3टा रहा ऊपर मजीती ऊपर लगा टोटाल 5टा लगुचे। देखो जिते भी लगुचन ऑयल देगी लगावे पिस्टन के। हाँ पिस्टन इधर चेंज नहीं करवा पिस्टन आटा सब भल थिला खाली आम रिंग चेंज कर रिंग इथि लगी ब्लॉक रे गैप बेसी होता आ जाम रोला बोली रिंग चेंज कर बाकी सब भल थिला तार भाल ही प्रॉब्लम खेलता छिड़की पड़ा जमी।
पिस्टन थी नुआ रिंग लगुन तो चेक करवा जरूरी है। ब्लॉक रे भी चेक करबे केते गैप आसुजी आ पिस्टन थे भी चेक करवा जरूरी है। फ्री बुलुचे कि नहीं फ्री बुलवा जरूरी है। ये इंजिन बोलिक नहीं कैंसी इंजिन रे भी हमें जितने भी पिस्टन रिंग लगामु तो चेक पोला रुक दसु हमें कहीं पछे पोले ना है आ चेक नहीं कर लगुच तो पछे डाउट रही जासी कहीं पोलेंड हवा हो बोलिक तो आपण मैंने भी लगुन तो एमती चेक करेंगे आउ पूरा फ्री लगाबे जितने भी लगाले ऑयल दौथे पिन रे भी आउ रिंग रे भी ब्लॉक रे भी ऑयल देके लगाबे। पुना पिस्टन टे प्रॉब्लम हो बार बार चेक करा पड़ू। नुआ पिस्टन लगा फरक ही नहीं पड़े। आपण नुआ जिते नुआ पिस्टन नुआ रिंग लगामी अलग कैंसी मेसिंग रे भी तो आपको बतामी इति मुझे आप बताले भी जान पारन। रिंगटा केन जगह केनटा रहबा जे तो मुई नेक्स्ट वीडियो आप देखामी जेनटा कि नुआ पिस्टन लगाले। रिंग सब लगी सेटिंग है तो एछन ब्लॉक रे बसामा कम्प्लीटली लगी रिंग भी और जिते भी ब्लॉक रे लगुन तो ब्लॉक रे पिस्टन रे ऑयल देके लगाबे जिते आम बेरिंग जिन अच्छे बेरिंग थे ऑयल देके लगो देवे। ऑयल सील दुटा लग्सी तो ऑयल सील जो खराब थे चेंज कर दे नहीं ऑयल सील भल था मुझे चेंज ना करी ऑयल सील प्रॉब्लम ही नहीं। वीडियोटा बहुत लंबा हवा पार्ट 1 तो देखली इधर पार्ट 2 भी देखा नहीं भूलबे। टाइप फिट एडजस्ट आ कवर ये सब के लगुच तो देखार पाइबे पार्ट 2 वीडियो देखा नहीं भूलबे।